बाद लेफ्ट, इसके बाद इस एंगल को जो है धीरे से हल्का खींच लेना है और इसी को बैक साइड ला करके हल्का श्वास लीजिए सर। खींच लिया है मैंने। अब इस हाथ को रखते हुए मैंने ऊपर जो कैपुला का जो जॉइंट है उसको पकड़ा हुआ है और उसको अब ऊपर कर रहा हूँ।